जिनको हम लोग दूबा चढ़ाते हैं, दूबा भी पर्याप्त अपने आप में औषधि होती है। इसी प्रकार हमारे रामचंद्र जी को भी हम लोग तुलसी चढ़ाते हैं। रामचंद्र जी और आपका कृष्ण जी को हम लोग तुलसी चढ़ाते हैं और तुलसी के बारे में आयुर्वेद में पर्याप्त महिमा गाई गई है। इसी प्रकार हम लोग हमारे शंकर जी को जो बेलपत्र चढ़ाते हैं, उस बेलपत्र के संबंध में भी आयुर्वेद में पर्याप्त महिमा गाई गई है। और बेलपत्र चढ़ाने के बाद में हम लोग इस बेलपत्र का जो पूर्ण औषधि है, हम यहाँ बेलपत्र चढ़ाने के बाद इस बेलपत्र को अगर प्रसाद के रूप में ग्रहण करते हैं तो यह बेलपत्र की जो प्रसादी जो होती है, ये पूर्ण औषधि के रूप में हमारे न केवल सर्दी खांसी जुकाम बुखार को दूर करती है, साथ ही साथ ये हमारी पेट की सारी बीमारियों को और महिलाओं की रजस्वाला होने की जो बीमारियां हैं और इसके साथ रक्तचाप आदि की बीमारियों को भी दूर करने में हमारा ये बेलपत्र सक्षम होता है। ये बेलपत्र की जो 3 पत्तियां जो हैं शंकर जी को चढ़ाई जाती हैं, ये बेलपत्र हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण औषधि है, जिसका प्रयोग अगर हम लोग भारतीय लोग, भारत में जो रहने वाले हिंदू धर्म के जो लोग हैं, इसका प्रयोग सेवन करते हैं, इसको यदि औषधि के रूप में सेवन करेंगे तो वो पेट की बीमारियों, सर्दी खांसी जुकाम की बीमारियों, रजस्वाला होने की स्त्रियों की बीमारियों एवं रक्तचाप की सारी बीमारियों से मुक्ति पा सकते हैं और इसका बहुत महत्वपूर्ण औषधि प्रयोग है। धन्यवाद। प्रवीण अजमेरा के लिए समाचार पत्र इंदौर।